हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात कर रहे हैं कॉफसिल्स कफ सिरप के बारे में। नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का फार्मासिस्ट राघव और आज हम इसके यूजेस के बारे में बात करेंगे। अगर आपको खांसी की दिक्कत हो रही है, आपके बच्चे के है या फिर आपके है, तो आप इसे बहुत आसानी से यूज़ कर सकते हैं क्योंकि इसका रिजल्ट बहुत अच्छा आपको मिल जाएगा। पर आपको इसमें विशेष ध्यान रखना है इसके डोज का। अगर आपका बच्चा 2 से 5 साल का है तो आपको इसे 2.5 ml देना है। 6 से 12 साल का है तो 1 चम्मच मतलब 5 ml देना है, और 12 साल से ऊपर है तो आप 10 ml दिन में 3 बार दे सकते हैं। आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिल जाएगा। इसे परचेज करना है तो वीडियो के ऊपर लिंक मिल जाएगा, वहां से आप इसे डायरेक्टली परचेज भी कर सकते हैं। ऐसी ही वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।